अगर आप एक इलेक्ट्रीशियन हैं तो इस गर्मी आप भी डीप फ्रिज की रिपेयरिंग करके एक्स्ट्रा पैसे कमा सकते हैं। इस वीडियो में हम डीप फ्रिज में यूज होने वाले इलेक्ट्रिक कंपोनेंट और उसकी वायरिंग देखेंगे। तो डीप फ्रिज में नॉर्मली एक कंप्रेसर जिसमें 3 टर्मिनल कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग के हैं, एक फैन मोटर, एक कैपेसिटर टाइप रिले, एक बल्ब, एक थर्मोस्टेट, एक सप्लाई इंडिकेटर, एक कंप्रेसर ऑन इंडिकेटर लगा होता है। इन सभी कंपोनेंट को इस 3 पिन प्लग द्वारा सप्लाई दिया जाएगा। अब वायरिंग के लिए प्लग के न्यूट्रल वायर को दोनों इंडिकेटर के एक एक टर्मिनल में जोड़ेंगे और इसी न्यूट्रल को आगे लैंप के एक टर्मिनल में जोड़ देंगे। इसके